नमस्कार साथियों। बाल स्वास्थ्य, जैसा कि आप सभी जानते हैं, स्वास्थ्य एक प्रमुख विषय है जिस पर हम सभी का ध्यान होना चाहिए और उसमें भी बाल स्वास्थ्य की चर्चा करें, बच्चों के स्वास्थ्य की चर्चा करें, बहुत ही आवश्यक हो जाता है क्योंकि बच्चे जो होते हैं अबोध होते हैं, उन्हें किसी भी चीज़ का बोध नहीं होता, वे सही गलत से अवगत नहीं होते, तो ऐसे में कर्तव्य होता है माता-पिता का, अभिभावक का, उनके लालन-पालन करने वाले का कि वे बच्चे का समुचित ध्यान रख सकें ताकि बच्चे का सर्वांगीण बेहतर प्रभावी विकास हो सके। तो आज बाल स्वास्थ्य के प्रथम एपिसोड में हम चर्चा करेंगे कि हाल ही में जो कफ सिरप का बच्चों पर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ा है, खराब असर पड़ा है, यहाँ तक कि कुछ बच्चों की मृत्यु तक हो गई है। तो क्या केस है, हम किस प्रकार बच्चों का बचाव कर सकते हैं? तो चलिए जानते हैं, विस्तार से अपना एनालिसिस प्रारंभ करते हैं। देखिए, आपके संभावित प्रश्न कुछ हो सकते हैं कि बच्चों का कफ सिरप खरीदते समय किन बातों का हम ध्यान रखें? ये जो कफ सिरप है, ये क्यों खतरनाक हो जाता है? कितने वर्ष के बच्चों तक को नहीं देना चाहिए कफ सिरप? उसके बाद फिर ये क्या कफ सिरप होता है आवश्यक? क्या इसकी आवश्यकता है? नहीं दें तो चलेगा? ये भी हो सकता है आपका प्रश्न। भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से कुछ अपडेट प्राप्त हुई है, कुछ सलाह आए हैं, उसको लेकर भी आपके क्वेश्चन हो सकते हैं। कफ सिरप नहीं तो कैसे ठीक होगी सर्दी, खांसी? खांसी के लिए कौन से घरेलू जो नुस्खे होते हैं वो कारगर होते हैं? देखिए, घरेलू नुस्खे जो होते हैं, जो दादी जानती हैं, नानी जानती हैं, बच्चों की चाची जानती हैं, इन सबको पता होता है। बच्चों की जो माँ होती हैं, बच्चे की माँ, उनको पता होता है कि हम घर में कई सारी औषधियाँ हैं, उनका प्रयोग कर सकते हैं। बच्चों के जो कोल्ड को, यानी कि जो कफ है, उसको हम सुधार करने में, सही करने में। तो चलिए बढ़ते हैं, आपके प्रश्न और भी हो सकते हैं। अगर आपके और भी प्रश्न हैं तो हमें अवश्य बताएँ। हमने तो संभावित प्रश्न, जो पॉसिबल क्वेश्चन्स हैं, आपके हो सकते हैं, वो यहाँ पर रखे हैं। बच्चों का कफ सिर्फ चर्चा में क्यों आया? देखिए, कुछ रिसेंट कुछ अब ऐसी घटनाएँ हुई हैं जिससे ये चर्चा में आया है। मध्य प्रदेश राज्य है भारत का, और राजस्थान, 2 राज्य में क्या हुआ है, कफ सिरप के कारण बच्चों की मृत्यु हुई है। इन घटनाओं के बाद कफ सिरप की जो क्वालिटी है, उसको लेकर क्वेश्चंस उठे हैं, बड़े क्वेश्चंस उठे हैं कि भाई बच्चे को ऐसे कफ सिरप्स क्यों दिए गए और डॉक्टर ने क्यों प्रिस्क्राइब किया। जो है, मध्य प्रदेश ने इसमें एक स्टेप लेते हुए जो कोल्ड ड्रिप कफ सिरप है उस पर बैन भी लगा दिया है। एफआईआर वगैरह रजिस्टर्ड हुई हैं, जो उसके मैन्युफैक्चरर हैं, जो डॉक्टर हैं, उसके अगेंस्ट, कि बच्चों की जो स्वास्थ्य है बच्चों का, उससे समझौता किया गया है क्योंकि इसमें मिलावट वगैरह की पुष्टि हुई है कफ सिरप में। उसके बाद फिर देखिए, कुछ केस ऐसे भी आए हैं कि जो देखिए एक्सपोर्ट भी होता है। भारत जो है कई देशों को दवाओं का निर्यात भी करता है। तो भारत ने जो अदर कंट्रीज को दवाओं का निर्यात किया है ना, जैसे कि इसको गाम्बिया को किया था, तो अफ्रीकी देश गाम्बिया में 66 बच्चों की मृत्यु हुई थी। तो उस प्रकरण में विश्व जो स्वास्थ्य संगठन है, डब्ल्यूएचओ, उसने 2022 में भारत की एक दवा कंपनी के 4 कफ और कोल्ड सिरप को लेकर चेतावनी जारी की थी कि इसके प्रयोग से बचा जाए। तो उस समय भी ये चर्चा में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर रहा था। केंद्र सरकार की एडवाइजरी क्या आई है? एमपी और राजस्थान की घटनाओं को देखते हुए बच्चों के लिए जो कफ सिरप का प्रयोग है, जो पेरेंट्स कर सकते हैं, उसके प्रयोग के संबंध में दिशा निर्देश आए हैं। केंद्र सरकार की तरफ से सलाह आया है कि उस सलाह को माना जाए। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि 2 वर्ष और उससे कम उम्र के बच्चों को खांसी जुकाम की दवाएं नहीं दी जानी चाहिए, क्योंकि बच्चों का ना जो इम्यूनिटी है उतना डेवलप नहीं हुआ होता है। और दूसरी बात, जो बच्चे जो हैं, किसी भी समस्या को झेलने, किसी इन्फेक्शन को, किसी दवा के साइड इफेक्ट को झेलने के प्रति एक तरह से संवेदनशील होते हैं। उनमें वो क्षमता नहीं होती है कि किसी दवा के जो कुप्रभाव हैं, जो साइड इफेक्ट हैं, उसको वो झेल सकें। 5 वर्ष अथवा उससे अधिक उम्र के बच्चों के लिए भी आमतौर पर ऐसी दवाओं की सलाह नहीं है, किंतु अगर दिया जाए तो डोज का ध्यान रखा जाए और कई प्रकार की दवाओं को एक साथ न दिया जाए। डॉक्टर से उचित परामर्श के बाद ही किए जाएँ। ये नहीं कि आप दुकान पर जाएँ और केमिस्ट से पूछ लें कि हमें ये दवा चाहिए, हमें कफ सिरप चाहिए।
ऐसा भी हो सकता है ना कि केमिस्ट आपको ऐसा कफ सिरप दे जिस पर केमिस्ट को ज्यादा प्रॉफिट हो, ज्यादा मार्जिन हो। तो केमिस्ट तो उतना अवगत उस लेवल पर उसे जानकारी नहीं होती जितनी जानकारी एक डॉक्टर के पास होती है। ये पेरेंट्स को जानना चाहिए। मंत्रालय द्वारा सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के हेल्थ सर्विसेज के डायरेक्टर को इस बारे में चिट्ठी भी लिखी गई है, पत्र लिखे गए हैं। तो केंद्र सरकार की ओर से एडवाइजरी आई है। और उसके बाद फिर देखिए कफ सिरप लेना कब हो जाता है आवश्यक। ऐसा भी तो नहीं है कि हम कफ सिरप नहीं दे सकते हैं बच्चों को। बच्चों को कफ सिरप देने की आवश्यकता तो होगी। अगर मान लीजिए ज्यादा कफ हो जाएगा तो एक सीमा से बाहर हो जाएगा तो घरेलू जो उपचार हैं उससे अगर बियॉन्ड चला जाएगा, जो कफ है, जो सर्दी है, खांसी है, तो उस सब के बारे में चर्चा करेंगे अगले सेशन में। क्योंकि बाल स्वास्थ्य चर्चा जो है हमारी है जारी है। आपको अगर पसंद आए सेशन तो इसे लाइक करें, शेयर भी कर दें, ताकि अन्य जो बच्चे हैं उनके पेरेंट्स हैं वहां तक भी ये जानकारियां जो है पहुंचे। और आप सब्सक्राइब भी कर लें, क्योंकि फिर नेक्स्ट जो वीडियो है जिसमें कि हम चर्चा करेंगे कब सिर्फ लेना कब हो जाता है आवश्यक, और आवश्यक होता है तो कैसे लें वगैरह आगे चर्चा करेंगे। तो फिर उसमें और भी चर्चाएं होंगी। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए और कहिए नमस्कार। थैंक यू।